तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग आज जो मेन मोटिव है इस वीडियो का वो है कि कार डिलीवरी कैसे करते हैं। वैसे तो हम कि चलाकर भी ले जा सकते हैं कार को, लेकिन फिर भी ट्रेलर में लोड करके कार को डिलीवरी कैसे करते हैं। ये चीज़ आप देखने के लिए आप इस वीडियो को देखना, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो आप लोगों तो वो ट्रक का चीट कोड देख लिए है, ये देखो, और अभी ये देखो ट्रक आ गया। ट्रक का चीट कोड अब लोग सब जानते ही हो, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ जो नहीं जानते हैं। पहले तो अगर सिर्फ ट्रक का इंजन लाना है 1212 लाना पड़ेगा, और अगर अगर ट्रक का जो पूरा ये ट्रेलर है अगर उसको लेना पड़ेगा मारना पड़ेगा 01212। एक बात आप ध्यान रखना चाहते हैं, आप जिस भी इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम खेलोगे वो आप पहले तो इन्फिनिटी हेल्थ का चीट कोड ऑन कर देना, जो कि है 9129। क्यों और क्या होगा, इन्फिनिटी हेल्थ मतलब कि क्या है, अगर आप कुछ भी फॉल डैमेज लेते हो और अगर वो आप कुछ भी डैमेज लेते हो वो डैमेज आपका कुछ इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा। तो ये है कमाल इन्फिनिटी हेल्थ का। अभी इस वीडियो को देखते रहो, और अगर आप लोग इस वीडियो पर अभी तक के लिए जुड़े हो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, और बेल नोटिफिकेशन भी दबा देना, ताकि हमारी वीडियो जब भी आप तक पहुँचे, जब भी अपलोड हो सबसे पहले आपके पास ही जाए। अभी देखते रहो। दोस्तों, पहले तो हमको ये थोड़ा सा ऐसे ऊंचा सा जगह पर आना है, और आप लोग सोच रहे होगी कि ये भी तो ऊंचा जगह है जहाँ पर मैं अब खड़ा हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं क्यों नहीं हूँ। तो ये जगह आप नोटिस करना, ये जगह बहुत ही कि छोटी है, लेकिन जो आगे वाला है वो बहुत बड़ा है। अभी कि मैंने गाड़ी को घुमा के ले आया है, तो ये देखो दोस्तों, यहाँ पर 2 ट्रक भी नहीं आएगा, लेकिन आगे वाला देखना। मैंने गाड़ी को खुला कर लेके आया हूँ। अभी देखो, ये देखो कितना बड़ा है ये। यहाँ पर तो आराम से 2-3 ट्रक आराम से आ जाएंगे। मैंने एक गलती कर दी जो आप लोग नहीं करना। अगर आप लोग गाड़ी लोड करते हैं, गाड़ी या बाइक, यहाँ पर क्या करना है, आपको या इस रैम के बीच में लाना है, लेकिन मैंने साइड में लगा दिया। इसलिए क्या होगा, अगर हम गाड़ी लेंगे तो गाड़ी थोड़ा सा ग्लिच मारेगा, और हमको जो है ना, ये मेरी तो ड्राइविंग ख़राब है, आप लोगों क्या करना, स्पीड जो है ना वो 30 के नीचे रखना है। तभी कि गाड़ी जो है ना डैमेज भी नहीं लेगी, और कि बहुत अच्छी तरह आप उसको डिलीवर कर सकते हैं। अभी मैंने एक गाड़ी एग्जांपल में ली है, मैक्लेरन 400 है इसका चीट कोड 4000। ये है मैक्लेरन। अभी इसको हम लोग ले जाते हैं, और ये ले आया, और अभी इसको खुला कर देखना। अभी आप इस व्यू में कर देना ताकि आपको ज़्यादा अच्छा से दिखे, नहीं तो आप उस व्यू में भी देख सकते हो, कि 3rd पर्सन। और ये देखो आराम से मैक्लेरन इस कि यहाँ पर ट्रेलर में उठ चुका है। दोस्तों, मैंने बोला था ना कि आप जो है ना गाड़ी थोड़ा सा बीच में पार्क करना। अभी देखो दोस्तों, मेरा गाड़ी कैसा हो चुका है, कि टेढ़ा हो चुका है। इसलिए आप लोग गाड़ी जो है ना बीच में पार्क करना।
सो अभी आपको जहाँ पर भी जाना है, आपको जहाँ पर भी मन करे वहाँ पर आप डिलीवर कर सकते हो, लेकिन थोड़ा आप लोग धीरे चलाना। मैं बहुत स्पीड में चला रहा हूँ, लेकिन आप थोड़ा सा धीरे चलाना। और इस जगह का ध्यान रखना, क्योंकि ये जगह मतलब कि यहाँ पर गाड़ी फंसने का चांस बहुत है, और इस जगह पर ही टक्कर लगने से आपको मतलब कि गाड़ी डैमेज हो सकता है। और एक बात ध्यान रखना, गाड़ी का जो राइट हैंड साइड है वो वहाँ पर आप जगह रखना ताकि आप गाड़ी पर भी चढ़ सके। तो मैं एग्जाम्पल के तौर पे हमारा जो ओल्ड हाउस है, मतलब कि पहले तो हम यहाँ पर रहते थे, अभी न्यू हो गया है, लेकिन अब हम ओल्ड हाउस में इस गाड़ी को डिलीवर करेंगे। सो अभी देखते रहना कि मैं कैसे इस गाड़ी को उतारता हूँ और डिलीवर करता हूँ। तो दोस्तों एक बात हो गई है, मतलब कि जो गाड़ी है वो मैंने बोला था ना कि थोड़ा सा स्लो ड्राइविंग करना है, और मतलब कि जो पास में राइट में जो जगह है ना है, और इसलिए वो इस तरफ धंस गया है। सो इसलिए हम अभी जेसीबी से इसको ठीक करेंगे। लेकिन आप लोग देख ही सकते हो कि यहाँ पर जो है ना वो डेंट मतलब कि दरवाज़ा टूट चुका है। सो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस बंदे ने तो सबका चीट कोड बता लिया, लेकिन जेसीबी का नहीं बताया। सो जेसीबी का चीट कोड है 6677। सो जेसीबी ये पूरा मतलब कि मस्त जेसीबी है, लेकिन ये मतलब कि ये काम नहीं कर सकते। आपको तो पता ही है कि इंडियन बाइक सिटी अभी इतना भी डेवलप नहीं हुआ, तो यहाँ पर बॉडी ग्लिच रहते हैं। सो इसलिए ये मतलब कि थोड़ा सा ग्लिची है। सो अभी आप अगर आप मिट्टी खोदने का ट्राई करोगे तो मिट्टी नहीं खुदेगा इससे। सो ये मतलब कि अभी आपको थोड़ा सा मतलब कि इसको बहुत आपको मतलब कि बहुत ये थोड़ा सा हार्ड है। सो आपको बस करना है, और इसको मतलब कि थोड़ा सा स्लो करना है। और मैंने तो बोला ही था कि ड्राइविंग स्लो करना है। सो अभी मैं उतर गया, लेकिन मैं एक चीज़ भूल गया कि इस जेसीबी को थोड़ा सा पीछे देते हैं। सो पीछे अभी ले जाऊंगा इस जेसीबी को। सो मैंने बहुत सारा ट्राई कर लिया, लेकिन ये ठीक नहीं हो रहा है। सो अभी देखना, मैंने जो बोला था कि आपको राइट हैंड साइड में थोड़ा सा गैप्स रखना है। सो अभी देखना, मैं यहाँ पर चढ़ा, और ये देखो अभी तो मैं लेफ्ट हैंड साइड से तो चल नहीं पाऊँगा, क्योंकि स्टीयरिंग है राइट साइड पे। सो अभी देखना, मेरी यहाँ पर चढ़ ही नहीं पा रहा, तो इसलिए आपको थोड़ा लेफ्ट साइड में थोड़ा सा जगह रखना चाहिए। अभी मैं क्या करूँगा, जेसीबी को लाऊंगा, लाकर इसको मतलब कि पीछे वाला जो मुक्का है, मतलब कि जो बो है, वो बो से अभी हम इसको कंट्रोल करते हैं। सो जेसीबी का जो कंट्रोल है वो थोड़ा सा मतलब कि हार्ड है, लेकिन अगर आप कुछ दिन करोगे सो आप समझ में आ जाएगा आप लोगों को। तो अभी ये मैंने जेसीबी को मतलब कि घुमा लिया है, और ये जेसीबी को घुमा रहा हूँ। सो अभी जेसीबी को घुमा कर देखना आप लोग क्या करता हूँ मैं। सो ये जो कंट्रोल है इसको आप सीखने में तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन जब आप सीख जाओगे तो फिर ये आराम से आपको बहुत ही प्रोफेशनल हो जाएगा। तो अभी मैं तो मतलब कि जब आउटडोर वीडियो मतलब कि जब मैं वीडियो नहीं बनाता तो मैं तो ये जेसीबी ही चलाता रहता हूँ, इसलिए जेसीबी का थोड़ा सा एक्सपीरियंस है मेरे पास। सो इसको अभी हम लोग यहाँ पर कर लिए। सो अभी उड़ गया। अभी हम बो को नीचे नहीं करेंगे, पहले हम इसको बो का जो वो है उसको है करेंगे, लेकिन यहाँ पर गाड़ी थोड़ा सा वो हो गया, तो इसलिए ये हम ऐसे करेंगे। सो अभी ये देखो दोस्तों, गाड़ी आ गया। ये बॉडी मतलब कि ये स्क्रैच से कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन गाड़ी नीचे आ जाएगा। तो ये देखो दोस्तों, आप लोग देख ही सकते हैं कि गाड़ी नीचे आ चुका है। सो अब आप जो करें मतलब कि इसको आप मतलब कि पीछे जो अभी हम लोग गाड़ी लेंगे, गाड़ी लेकर जो है ना
अभी हम उसमें चरा देंगे जहाँ पर हमको चराना है। सो चराना थोड़ा सा हार्ड है लेकिन फिर भी चल जाएगा। अभी हम लोग गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं और ड्राइव करके अभी यहाँ पर चलाने का मेथड देखना। यहाँ से तो नहीं चलेगा। इसलिए आप लोग क्या करना, इस साइड से जो है ना अभी चलाऊंगा मैं, देखना आप लोगों को। लेकिन एक बात ध्यान रखना, आपको चढ़ाने से आप थोड़ा सा मतलब कि उस कोने के थोड़े से राइट से चलाना। मैंने थोड़ा सा लेफ्ट कर दिया और ये देखो गाड़ी फंस गया। और ये फंसने के बाद आप लोगों को क्या करना है, जेसीबी से निकाल देना है। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो है ना वो हम लोग लाने वाले हैं, मतलब कि चीट कोड, ऑल चीट कोड, जितने भी चीट कोड है वो हम लोग लाने वाले हैं। और अगर आप लोगों को कुछ चीट कोड पता है वो आप मेरे मतलब कि कमेंट सेक्शन में लिख देना और मैं उन लोगों को, आप लोगों का नाम भी पढ़ूंगा और चीट कोड भी मारूंगा। यही था आज का वीडियो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय। टेक केयर।